कौन कहता है कि लड़के बुरे होते हैं, बस लोगों की सोच अच्छे होनी चाहिए। और लड़कों की सबसे बड़ी ख्वाहिश पता है क्या होती है? मैं रहूं या ना रहूं, बस मेरे घर वाले खुश रहने चाहिए। कौन कहता है कि लड़के बुरे होते हैं, बस लोगों की सोच अच्छे होनी चाहिए। और लड़कों की सबसे बड़ी ख्वाहिश पता है क्या होती है? मैं रहूं या ना रहूं, बस मेरे घर वाले खुश रहने चाहिए।